कमरा मत बोलो। ये बाथरूम, ये लैट्रिन, अरे ये बाथरूम है, वो लैट्रिन रूम था। और ये टंकी में जाएगा। ये सीढ़ी से जा रहा है, सीढ़ी से जा रहा है सीढ़ी से। और ये छोटे वाले रूम के साथ ये पूरा ये वाले कमरे से होता हुआ ये किचन तक गया है, डबल लाइन। और ये है सिंक का, और ये ताज़ा पानी समरसेबल का डायरेक्ट। इसको ध्यान से देखना है कहाँ से है, कील नहीं इसमें ठुकना चाहिए। और ये नीचे का लैट्रिन बाथरूम, ये शावर का है ऊपर ये तीनों, एक में गर्म पानी है, एक में समरसेबल का और एक में टंकी। ये गेट वाल्व लगा हुआ है, और यहाँ पे ये गीजर आएगा, और ये यहाँ पे वॉश बेसिन इसके सीढ़ी के साथ। ये यहाँ पे बोर्ड रहेंगे, ये देखिए, ये ऊपर से गया है सीढ़ी से ऊपर, ठीक है। ज़्यादातर इसको ध्यान देना है कहाँ से है। धन्यवाद।